एंटोनोव N-225 मरिया एक रणनीतिक एयरलिफ्ट कार्गो विमान है जिसे 1980 साल में सोवियत यूनियन के भीतर यूक्रेन एसएसआर में एंटोनोव डिजाइन ब्यूरो द्वारा डिजाइन किया गया था। ये 6 टर्बोफैन इंजन द्वारा संचालित है और अभी तक का सबसे भारी और बिगेस्ट प्लेन इन द वर्ल्ड है। उसी प्लेन का हाइट 18 मीटर्स और विंग स्पैन 88 मीटर्स लॉन्ग है। मैक्सिमम टेकअप वेट 640 टन, 710 शॉर्ट टन्स और 630 लॉन्ग टन्स है और उसका विंग स्पैन सबसे लार्जेस्ट विंग स्पैन है। तो ये इन्फॉर्मेशन सबको कैसा लगा? थैंक यू।